शवारमा रेडी हो चुका है। और तो लगेंगे हमारी जो रुमाली ब्रेड में तो बहुत खूबसूरत। अब आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत दोबारा का। तो ग्रिल करूँगा 3 से 4 मिनट या इसमें सही तरह इसके मसाले को लगा। अब इसको हम अलग कर रहे हैं, निकाल रहे हैं ये फाइनल। वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज का ब्लॉग जो है मेरा वो है अरेबिक शवारमा। मैं उसकी सही और फुल रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगा। अक्सर जो पाकिस्तान में वो बीटा जो ब्रेड होती है वो उस पे बनाया जाता है, मगर आज मैं उसकी रेसिपी आपसे शेयर कर रहा हूँ। जैसे अरेबिक जो रुमाली रोटी होती है उसके अंदर रोल वो पैक करके बनाया जाता है। तो सबसे पहले ये देखें, ये मैंने बोनलेस चिकन लिया है 1 किलो, और ये दही के 2 कप थे। 1 कप मैंने इसमें डाल दिया और 1 कप रखा है। ज़रूरत के मुताबिक, जैसे मुझे ज़रूरत होगी उसके मुताबिक इसको मैं इस्तेमाल करूँगा। तो मैं आप सबका शुक्रगुज़ार हूँ कि आप मेरी वीडियो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते हैं, बहुत पसंद करते हैं मेरे चैनल को, और मेरी स्ट्रगल को आप लोग जो है ना वो बहुत पसंद करते हैं। तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया। चलो जी, वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो मैंने शवारमा के लिए सारे मसाले बना के ये रखे हैं। इसमें इसमें मैंने लाल मिर्च, सूखा धनिया पिसा हुआ, और पेपरिक पाउडर, और गार्लिक जो होता है, और जिंजर पाउडर, ये सारा कुछ इसमें डाल दिया जो घर में नॉर्मल मसाले डलते हैं। तो अब इसमें हम दही में ऐड करेंगे ये 4 टेबल स्पून। चलो ये हो गया ऐड। अब इसको थोड़ा सा इसमें मिक्स करेंगे, और इसमें क्योंकि नमक नहीं था, नमक मैंने लहरा रखा है, इसमें अभी मैं नमक भी ऐड करूँगा। और ये ठीक हो चुका है। आप देख रहे हैं इसमें ये 1 कप जो दही है और जाएगा, क्योंकि ये बहुत ठीक हो चुका था। तो इसको हमने थोड़ा पतला करना है ताकि उसके मुताबिक इस पे ना चिकन इसमें सही तरह जज़ब हो। और अब मैं इसमें जो पिंक सॉल्ट है वो डालूंगा 1 टेबल स्पून। ये हो गया जी। अब ये जो दाढ़ा मिर्च जिसे कहते हैं 1 चम्मच इसमें ये जाएगी। मैं क्योंकि मेरे घर वाले स्पाइसी खाते हैं, मैं स्पाइसी, आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसको यूज़ कर। और इसको अच्छी तरह आपने दही में मिक्स करना है। चलें जी, अब ये अच्छी तरह, और आपने एग बीटर लेके अच्छी तरीके से इस सारे मटेरियल को आपने अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। और ये देखें बिल्कुल सही मिक्स करना है ताकि कोई स्पाइस इधर उधर ना रह जाए। अक्सर चीज़ें इधर उधर रह जाती है। तो अब हम, चले जी, अब चिकन को इसमें सही तरह इसके मसाले को लगा देते हैं। और फिर ये मैंने बॉल लिया हुआ है ताकि इसमें बाद में इसको मैरिनेट करना है तो ऊपर ढक्कन इसका लग जाए। इसी तरह सारे जो पीस है आपने इसी तरह 1 बाय 1 करके कर लेने हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने इसको अच्छी तरह सारा मिक्स करके चिकन को रख लिया। अब इसको 2 से ढाई घंटे के लिए मैरिनेट के लिए रखेंगे ताकि ये अच्छी तरीके से सारा कुछ इसमें मसाला जात जज़ब हो जाए। और फिर जब ये इसको हम बनाने लगेंगे तो आपको वो मैं दिखाऊंगा। आप वीडियो में मेरे साथ।
चलें जी, अब हम रुमाली रोटी का जो सामान है उसका करेंगे। ये 3 कप मैंने मैदा लिया है और 1 कप इसमें आटा ऐड कर दूंगा और 2 चम्मच इसमें जाएगा चीनी के, 2 टेबल स्पून चीनी जाएगी जी। और 1 चुटकी इसमें नमक को ऐड करेंगे। चलें जी, ये हो गया। और 1 कप इसमें दूध ऐड करना है। ये सारी चीज़ें हैं। इसके बाद इसने आपने इसको गूंदना है अच्छी तरीके से और 1 से 1.5 घंटे तक आपको इसको रेस्ट देना है। फिर आपकी बहुत अच्छी रुमाली रोटी बनेगी। तो ये सारा कुछ करके फिर अगला जो स्टेप होएगा मैं आपके साथ वो शेयर करूँगा। चलो जी, दोबारा स्टार्ट करते हैं। अब हम बनाएंगे शौरमा सॉस और उसके लिए ये है कि मायो का मैंने आधा कप इसमें डाल दिया और 1 पूरा कप और जाएगा, यानी 1.5 कप गार्लिक मायो जाएगी इसमें सॉस बनाने के लिए। और ये लेमन जूस, 1 टीस्पून लेमन जूस, 1 टीस्पून सिरका वाइट और ये 4 जाएंगे तुरियाँ गार्लिक की और 2 टेबल स्पून जाएंगे तिल, वाइट तिल और 1 टेबल स्पून जाएगी ब्लैक पेपर, काली मिर्च 1 टेबल स्पून और 1 चम्मच जाएगा ऑयल। चलो, ये 1 टेबल स्पून हो गया। अब इसको हम अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे। मायो गार्लिक सॉस तैयार हो चुकी है और अब इसकी आपको थोड़ी सी मैं ये दिखा देता हूँ। अब मज़ीद जो चीज़ें हैं वो तैयार करके आगे आगे चलते हैं। ये वीडियो थोड़ी लंबी होएगी पर आपने शुरू से लेके आखिर तक देखना है, फिर आपको ये सारी रेसिपी की समझ आएगी। मैं अब शवारमा की जो चिकन की वो बनाए हुए हैं वो मैं इसको ग्रिल कर रहा हूँ इलेक्ट्रिक ग्रिल पे। तो आप इसे अपने पैन वगैरह में भी बना सकते हैं। तो ग्रिल पे लगा दिए। अब इसको मैं बंद करूँगा। तकरीबन ये 5 मिनट तक ये फ्राई होगा और हो जाएगा, पक जाएगा। चलें, अब आप देख सकते हैं कि ये ग्रिल बहुत अच्छे तरीके से हो रहे हैं। ये 3-4 मिनट में, ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट में हो जाते हैं। तो अभी मज़ीद इसको मैं वो कर रहा हूँ गोल्डन ब्राउन, ताकि अच्छे तरीके से ये हो जाए। ये अब आप देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त हो चुके हैं और ये इनकी पोजीशन हो चुकी है। अब इसको हमने हल्का सा श्रेड कर लेना है। तो फिर जब वो शौरमा की रुमाली रोटी बन जाएगी तो उसके अंदर लगाना है। अब बारी है जी वेजिटेबल की, जो मैंने ग्रिल करनी है। तो शिमला मिर्च मैंने डाली है थोड़ी सी और अब कुछ टमाटर और कुछ कलरफुल करने के लिए और कुछ मैं प्याज डालूँगा। ये 2-4 मिनट के लिए सिर्फ फ्राई करने हैं इनको, ये ग्रिल करनी है। इसके बाद ये निकाल लेने हैं ज़्यादा देर। और थोड़ा सा मैंने ऑयल नीचे ग्रिल पे लगाया था। तो अब इसको हम ग्रिल करते हैं थोड़ी देर के लिए,
ज़्यादा से ज़्यादा 2-3 मिनट के लिए सॉफ्ट करने के लिए, ताकि वेजिटेबल सॉफ्ट हो जाए। अब मैंने वेजिटेबल इस पर डाल दी है, इसको ग्रिल करूँगा 3 से 4 मिनट, और ये मेरा ये वाला पोर्शन जो है ना, ये तकरीबन तैयार हो जाएगा। ये हम जो चिकन था वो उसको श्रेड कर लेते हैं ताकि उसके छोटे छोटे पीसेस हो जाए, और जब वो लगेंगे हमारी जो रुमाली ब्रेड में, तो बहुत खूबसूरत एक सिस्टम भी आएगी। तो अब एंड वाले पोर्शन में हम जाएंगे, तो आप वीडियो में मेरे साथ रहें। चलें जी, अब हमने रुमाली रोटी के देखे पेड़े बनाने शुरू कर दिए, और वो देखें हम चूल्हे पे ना कढ़ाई पड़ी है, कढ़ाई पे नमक वाला पानी ना मैंने छिड़का है, इस वजह से कि वो उसको ना वो रोटी लगे नहीं इसके ऊपर, इसलिए इसकी वो देख रहे हैं आप लोग कैसी बन गई, जैसे वाइट वाइट, ये नमक वाला पानी फेंका गया है। आपने इसके छोटे छोटे पेड़े बना लेने हैं, और बहुत सारा बारीक जैसे रुमाल होता है ऐसे इसको बेलना है, इसको बेल बेल के ताकि पतला, इसको कहते हैं रुमाली रोटी। अब हम ऊपर डालने लगे हैं इसके, ये देखिए आप, ये ये लोहे का जो कढ़ाई सी बनी हुई है, इसके ऊपर इसको डाल दिया, और साइडें थोड़ी थोड़ी देर बाद आपने बदलते रहना है। ये हमारी रुमाली रोटी तैयार हो रही है जी। अब इसकी फिलिंग कैसे हैं, सबसे पहले इसमें लगेगा केचप, फिर इसके बाद आएगा shawarma सॉस, और अब आएगी इसकी वेजिटेबल जो मैंने, फिर आएंगे जी फ्राई, मैंने फ्राई किए थे। अब इसकी एक तय आएगी, फिर मेरा आएगा जी सलाद के जो लीफ हैं वो आएंगे, और एंड में मेरा आएगा जी चिकन ग्रिल। और फिर इसमें आएगा जी सॉस, shawarma सॉस, इसी तरह आपने रुमाली रोटी को इस तरह इसको वो कर लेना। ये बंद हो जाएगा, इसके बाद मैं इसको ग्रिल पे बटर के साथ वो करूँगा, तो मैं इसको गर्म करता हूँ ग्रिल को, फिर आपको दिखाता हूँ। चलो जी, अब मेरी ग्रिल गर्म हो रही है, इस पे ये बटर डालेंगे, और बटर डालने के बाद और अब हम इसको करने लगे हैं ग्रिल, और ये मेरी ग्रिल की कंप्लीट हो चुकी है, बटर के साथ मैंने इसको ग्रिल किया है।
और ये बनेगा सॉफ्ट सा हमारा शवारमा। और ये कंप्लीट करके फिर मैं इसकी कटिंग करके दिखाऊंगा आपको। जी, मेरा शवारमा रेडी हो चुका है और ज़बरदस्त जी। इसकी जो सॉस बनी है, आ हा हा, ज़बरदस्त, मज़ा आ गया। ये है असल रुमाली रोटी के साथ शवारमा। और ये अरेबिक पूरे में ऐसे बना के खाया जाता है। मैं आपको कंप्लीट इसकी रेसिपी दी है। तो गर्मी बहुत ज़्यादा है, थोड़ा सा मैं अब इंशाल्लाह मैं नई रेसिपी जो गर्मी के मौसम में शरबत की है, जिसमें जिगर वगैरह आपका ठंडा और हाजमे के लिए बहुत अच्छा होता है, वो मैं रेसिपी आपके सामने अब लेके आऊँगा। और दूसरा, आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया, और मुझे लाइक शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और कोशिश कीजिएगा कि ये वाली रेसिपी अपने दोस्तों को शेयर करें, ताकि वो इस रेसिपी को एक दफ़ा अपने घर में बनाएं। क्योंकि ब्रांडेड आप देखते हैं ना, इतने इतने महंगे शॉर्मे खाते हैं आप, मगर ये कम घर में जो होममेड होता है, एक तो साफ़ सुथरा होता है और कम बजट में बनता है। तो मुझे उम्मीद है कि आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आएगी, और इंशाल्लाह नई किसी रेसिपी, नए किसी रेस्टोरेंट में आपके साथ मुलाकात होएगी। तो मैं अपनी वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।